हेलो। बहरेपन का संपूर्ण इलाज। क्या आपको और आपके परिवार में किसी को कम सुनाई देता है या बहरेपन की समस्या है तो आज ही लें कान की मशीन एवं होम्योपैथिक दवाई मात्र 1600 रुपए में। तो आज ही बुक करें व जीवन का आनंद लें। दवाई हर उम्र के लोगों के लिए। संपर्क करें 9300041604। हमारे चैनल को शेयर और लाइक करें। धन्यवाद। Hello. Complete treatment of deafness. Do you or anyone in your family is facing hearing problems? Order today hearing machine with homeopathic medicine. Book now and enjoy life. Medicine for every age group. Only in 1600 rupees. Contact 93000 41604. Please share and like our channel.